आपको बता दें, पूरा मामला जनपद बदायूं के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उसावा का है। ग्राम बला नगला के अभय सिंह यादव सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर दवा लेने गया था, तो वहां मौजूद डॉक्टर श्रीनिवास एलटी ने दवा नहीं दी बल्कि अभद्रता की। युवक ने बताया कि वह भाजपा का बूथ अध्यक्ष है तथा जाति से यादव है, इसलिए कहा कि मैं लिख कर देता हूं, सभा की सरकार आने पर तुम पिटोगे। युवक अभय सिंह ने इस बात की थाने में तहरीर भी दी है, लेकिन 7 दिन बीत गए, पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। युवक ने उपरोक्त स्वास्थ्य कर्मी पर कार्रवाई की मांग की है। हर खबर सबसे पहले सच की लहर बुलंद रफ्तार से देखते रहे न्यूज़ 21 लाइव पर देखें। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अभय सिंह यादव है। कहाँ रहते हो? बला नंगला गांव है हमारा, और मैं बीजेपी का कार्यकर्ता हूं, बूथ अध्यक्ष भी हूं। क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम है, मैं सरकारी अस्पताल उसावा खांसी की दवा लेने गया जी। तो डॉक्टर साहब से मैंने कहा, डॉक्टर साहब कोई सिरप दे दो या सही दवा दे दो जी। तो इतने में श्रीनिवास एलटी जी डॉक्टर हैं, उन्होंने आकर कहा कि तुम जैसे 360 आते हैं यहाँ और सपा सरकार आ गई तो तुम्हारा पता भी नहीं लगेगा। तो मैंने ये कहा, डॉक्टर साहब आपको तो ऐसे शब्द नहीं कहना चाहिए। तो लड़ाई और मारपीट करने को उतारू हो गए और मेरे से कहा लाओ लिख के दे रहे हैं। अब मेरी डायरी पर लिख दिया कि आप सपा सरकार में दिखाई नहीं देंगे, पक्के साइन करके दे दिए। इसकी सूचना आपने कहीं दी है? थाने में दी है, तहरीर दी है। आज 7-8 दिन हो गए हैं और कोई कार्रवाई नहीं की गई है। बात राजनीतिक दल की हो या अपराध की, झूठ की धज्जियां उड़ाएंगे, सच्चाई को संविधान बनाएंगे। बुलंद इंडिया न्यूज पर सच दिखाएंगे। हर झूठ होगा वे नकाब जब सच्चाई देगी जवाब, सिर्फ बुलंद इंडिया न्यूज पर। अब हर खबर पर होगा असर जब सच्चाई की चलेगी रगत। नकाब पोश होगा वे नकाब जब सच्चाई देगी जवाब, सिर्फ बुलंद इंडिया न्यूज पर।